ओए ये क्या किया है? ओ तेरी खैर, ये क्या किया है? जरा केक स्टार्ट है मेरा। कर कर कर, एक्सीलेटर दे, कर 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 कर। मार जरा एक्सीलेटर दे। इसका कितना कोई ऊंचा साउंड है ना, देखो पहिए लोग भी आ गए ना। Deadly Vlogs. अस्सलामुअलैकुम गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो आज बाइक वाला सिस्टम है, ठीक है, कोई ऑटो शो नहीं है आज, सही हो गया। आज मेरा 1 to 5 का व्लॉग है यार, क्योंकि उसका सिलेंसर फट गया है को पैसा बर्बाद सही हो गया, तो थोड़ा आधे वाला हिस्सा ना रह गया। आधा ना, कल हम जा रहे थे दोस्त के साथ ना, मैं जा रहा था तो वो रास्ते में गिर गया पिछली वाली साइड, तो पैसे भी नहीं है। 6,500 का ओरिजिनल सिलेंसर है। इस वाले सिलेंसर को ना तकरीबन बहुत साल हो गए हैं, बहुत पुराना सिलेंसर है, लेकिन एटलस होंडा का ओरिजिनल सिलेंसर था ये। मैंने ना इसकी आवाज़ बनवाई हुई थी, तो गिर के ना फट गया और क्या साउंड हुआ। मैं कहता हूँ हैवी बाइक HKS के जितने भी सिलेंसर हैं ना सबको पीछे कर दिए। तो आप लोगों को अभी चौधरी आ रहा है, उसके साथ काम से जाना है, तो आप लोगों को ना मैं साउंड सुनाऊंगा, आप लोगों कहेंगे क्या वैसी आवाज़ हो गई यार। इतने रिएक्शन का नोट किया हमने, इतने रिएक्शन, इतनी ऊंची आवाज़ है इसकी, उफ तौबा। इसकी आवाज़ के डर के चक्करों में ना मेरा भाई भी ऑफिस भी नहीं लेके जाता, लेकिन मैं थोड़ा बहुत आवाज़ का शौकीन है भाई। हम तो, हमें पता है कार लवर्स, हमें तो ये स्ट्रेट पाइपिंग का शौक है। तो अभी बस आने दो, फिर आप लोगों को साउंड वगैरह सुनाता हूँ। बहुत मज़े का साउंड हुआ हुआ है, तो आप लोग बहुत प्यार दिखा रहे हो यार। लाइक एंड सब्सक्राइब दबा दो, इसकी खुशी में खुशी होती है हमें भी, आप लाइक दबाते हो, सब्सक्राइब करते हो। तो आगे अभी ऑटो शो भी आ रहा है बैरियर यूनिवर्सिटी में, तो वहाँ पे भी मिलेंगे इंशाल्लाह। चौधरी अभी नहीं आया, वो आएगा, मैं उसको फ़ोन दूंगा तो अपना बाइक लेके आऊँगा, उसका रिएक्शन नोट करूँगा। वो देखना, उसका रिएक्शन नोट करना है बस। मैं इसको फ़ोन पकड़ा दूँगा, देखता हूँ अपने अल्फाजों में क्या कहता है। सिलेंसर है ही नहीं, आधा कटा हुआ है। मैंने अभी आप लोगों को भी दिखाऊँगा, आप लोग भी हैरान हो जाओगे। बस पहुंचने वाला है, फिर निकालता हूँ मैं बाइक, फिर आप लोगों को साउंड चेक कराता हूँ। बाबा जी बहुत मज़े का साउंड है, ऊंचा बहुत है, मोहल्ले वाले तंग आ जाते हैं कसम से। यहाँ पे मैं इतना नहीं भगाता, हम भगाते हैं बाय रोड पे, हाईवे पे, क्योंकि यार यहाँ पे लोग तंग वगैरह होते हैं ना यार, अच्छा नहीं लगता। तो ये सीन है। रिएक्शन के लिए आज इधर देख। ओए ये क्या किया है? ओ तेरी खैर, ये क्या किया है? फट गया है ना करो जी, आधा हिस्सा शामिल के घर पड़ा हुआ है। ये भी ठीक है। अरे कल परसों में, कल मैं गया था दोस्तों से भगा रहा, आधा सिलेंसर से पीछे रोड भी गिर गया। ना करो जी, पुराना हो गया ना, गर्म हो गया, फट गया है। अब तो साउंड सुनाओ। सुना। मेरे अब्बू का जाने थे, पीछे ही आ रहे हैं। ओए बात सुन, अभी कोल स्टार्ट है, ठीक है, ये देख गर्म नहीं है, ये देख ले। इसका फिर साउंड सुनी, देखिए कितना ऊंचा होगा। जरा केक स्टार्ट है मेरा। कर कर कर, एक्सीलेटर दे, कर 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 कर। मार जरा एक्सीलेटर दे। फुल पतरी वाला सिस्टम है, स्ट्रेट पाइप। चल बैठ बैठ, निकले यहाँ से पहले पहले कोई याद है। दे जरा एक्सीलेटर। हाँ चौधरी, दिल नहीं करता ना चेंज कराने का। ये तो जी मैं कहता हूँ यही ठीक है, फट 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 टस। कुत्ता परेशान। दे एक्सीलेटर थोड़ा दब। रुक जा, मस्जिद है, मस्जिद है। ओए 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 ओए, 3 RPM पे इसकी, 4 RPM पे देख ले। इसमें फायर किट लगी हो ना, टक टक। जल्दी तूने रिएक्शन नोट करना है।
अच्छा। अरे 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 चौधरी यार हो गया ही पेट्रोल। जाने दे, अपना ही इशारा है, जाने दे, अपना ही इशारा है। ओए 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 बहुत ऊंची आवाज है। हाँ, पलट पलट के देख लिया है। बड़ी बड़ी तकरीरें और भाई रखिए। सरकारी पुलिस आई है, ओए दे तू था जरा इसके आगे, नहीं वो जान दे बंदे ही। लगा लगा इसके साथ बाबा जी। छोड़ दे छोड़ दे। यार एक तो टूटियां खुली होती है, मोटर भर जाती है, टंकी भर जाती है, बंद नहीं करते ये लोग। जाहिल बाप। चाचू रामलाल, रामलाल ओए गंदा नाली का पानी है, मार के मार गए। नाच गई है। बाय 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 बाय। हजीमा जी, बड़ी गेम किंग जी। कुछ वाटर पाए। गरम है। हाँ तो भाई लगाओ यार, ये जो सिलेंसर है ना, मैं कहता हूँ ना HKS का लगवाओ, ना ZC का लगवाओ, ना स्ट्रेट पाइप कराओ। ओरिजिनल सिलेंसर है, कोई पुराना हो गया ना उसको काटो दरमियान से और ये साउंड निकलेगा। और ये साउंड आपने देख लिया, हर किसी को हिला देता है इस तरह। भाई बहुत ऊंचा साउंड है। मैं तो कहता हूँ, मैं तो HKS का एग्जॉस्ट ले रहा था, मैंने वो भी मिस करा दी। मैंने कहा ये फिट है, 14 अगस्त ईद वाले दिन निकालेंगे, शपाटर बनेंगे। ये यहाँ से कटवा दो बेशक, अभी फुल गर्म हुआ है। हाँ जी अजीम भाई, इसका कितना कोई ऊंचा साउंड है ना, देखो पहिए लोग भी आ गए ना। बेटा साउंड जैसे हाय हाय हाय।
हाशिम कैमरा ऑन है। लेके जाए लाइव एक्सीडेंट। अगला गिरा नहीं है, वो पीछे हुआ है। कहीं कट मार के निकल गया वो यार। वो हमारे साथ जोड़ने के लिए आया था। अरे क्या हो गया जान से किस तरह उछला है स्पाइडरमैन पिछवाड़ा पूरा वहां में। वीडियो तो आया ही नहीं है। ये क्या बात हुई? आया है। खड़ी हुई है जल्दी। मुझे लगता था आंटी उड़ा देती उसको मोटरसाइकिल से ही, वो गाड़ी से। वो जंप आ गई है, नहीं तो ले जाने आंटी ने। आंटी फुल मारने के मूड में थी वो सही निकला है पिंडी बॉय की तरह शपाटर हो गए। हाँ तो गाइस वापस आ चुके हैं यार। बहुत शुगर लगे, इतने रिएक्शन आए हैं ना यार। वो मोटरसाइकिल वाले ने तो एंड कर दिया, मार के निकल गया। आंटी तो फुल भाई उसको उड़ाने के मूड में थी, किसी तरह हाथ आए, वो भी शपाटर होके निकल गया। बहरहाल यार ये ना सिलेंसर मुझे चेंज करना पड़ेगा। ये मैं साइड पे रख दूंगा, ये मैं तकरीबन ना ये शहीद या 14 अगस्त में निकालूंगा, क्योंकि यार बहुत ऊंची आवाज़ है, बहुत ऊंची आवाज़ है। आपको इस तरह वीडियो में भी शो नहीं हो रहा जिस तरह रियल में जिसको इतनी ऊंची आवाज़ है ना, यकीन मानो बंदे काम जाते हैं। दूर से पता चलता कोई बाइक आ रहा है। और यार ये एग्जॉस्ट वगैरह ये स्ट्रेट पर मैं तो भूल ही गया हूँ जब से ये साउंड निकला है। बड़ा जालिम साउंड है, बहुत जालिम साउंड हुआ है। बाकी महल्ले में भी यार नहीं भगा सकता यार। बाहर तो चलो आज रिएक्शन नोट कर लिया, इसको उतारना पड़ेगा। लोग तंग हो रहे हैं यार, बहुत ऊंची आवाज़ है, नहीं संभाली जा रही। मैं जितना सोचा तो उससे डबल आवाज़ है। तो बाकी इंशाल्लाह ऑटो शो आएगा अगला व्लॉग, इंशाल्लाह ऑटो शो पे मिलेंगे। अपना ख्याल रखना, लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो यार, इसी खुशी में लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो। अपना ख्याल रखो, बाकी ओका।